सदगुरु भगवान की। एक बार सब देवतन में गोष्ठी भाई, गोष्ठी ई भाई कि संसार में सुखी के यहाँ। कहानी की शीर्षक है संसार में सुखी कौन। तो सब देवता गोष्ठी करे के बाद कहें संसार में सृष्टिकर्ता ब्रह्मा जी जवान है कि सुखी यहाँ। तो सब देवता लोग मिल के ब्रह्मा जी के पास गए। ब्रह्मा जी अपन सारे सृष्टिकर्ता, 4 वेद 6 शास्त्र 18 पुराण के ज्ञाता, सब अपन जो है कि सृष्टि के सारा कारोबार लिखत रहा। सब देवता हाथ जोड़ के प्रणाम कहन प्रभु ब्रह्मदेव, आप सृष्टि करता, दुनिया में सबसे सुखी आप, आपका तो कौनो चिंता, कौनो फिकर, कौनो झंझट नहीं। कहन ब्रह्मा जी बोले कहन अब हम अपन दुख बताई तो तू लोग परेशान हो। कहन आपको कौन दुख है? कहन पूरी दुनिया का जोड़ा हम लगाई था, लेकिन हमार 8वां पुत्र नारद अबे बिना बियाह कटारत बा। ये जेकर बेटवा बिना बियाह के पूरी दुनिया में भ्रमण करे। तनी ओकरे बाप से पूछा कि कितना बड़ा दुख हो। तो सब देवता कहें बात सही आटे भैया, ब्रह्मा जी का बड़ा दुख है। ये कहानी यहाँ बारे बतावत है कि जब इनका लोग का दुख बा तो तुहू लोग का दुख होई तो बर्दाश्त करे। कहन फिर जो है कि चला कैलाश पर्वत में भगवान शिव जी के पास। सारे देवता लोग भगवान शिव जी के पास कैलाश पर्वत पर गए। जब कैलाश पर्वत पर गए तो पूरा परिवार शंकर जी का रहा। शंकर भगवान रहें, पार्वती मैया रहीन, और के बाद गणेश जी रहें, उनकर बड़ा बेटवा कार्तिकेय रहा। और जब सब जने रहे तो सब जने के सवारी सबके रहबई करे हुआ, सब मूर्ति रहा। सब देवता प्रणाम करें भोलेनाथ से। कहें आप तो कैलाश पर्वत पर भांग घोट घोट के मस्त, आपसे ज्यादा सुखी संसार में क्यों न हुई, आप तो बहुत सुखी यहाँ। शंकर जी कहें अब हम अपन झंझट बताई तो शायद तोहरे लोग के झंझट से बहुत ज्यादा हमारे पास झंझट बा। कहन का? कहन देखा हमारे पास गले में सरप, काने में बिच्छू का माला, कुंडल, गले में सर्प का माला, हमारे पास नंदी बैल, और ध्यान से सुना पार्वती जी के सवारी सिंह, कार्तिकेय के सवारी मोर मुरैला, कहन जो गणेश के सवारी चूहा। कहन ये तनी झंझट बा कि हमका लोग राति दिन सावधान होय के पड़ा था। पार्वती जी कहें देवता लोग अगर हम अपने शेरे से ना सावधान रही तो शंकर भगवान के नंदी बैल के चीर के खाई जावा। हमका अपने अपने शेरे से सावधान रहे पर 24 घंटा परेशान है हमें। शंकर जी कहन हमार परेशानी का बा, अगर हम अपने सर्प से ना सावधान रही तो गणेश जी के चूहे के खाई जावाई। शंकर जी कहा था, कौन सोचा देखा कितनी झंझट बा। कार्तिकेय कहा था, कार्तिकेय कहा था अगर हम अपने मुरैला से न सावधान रही तो शंकर जी के बीछी कीड़ा जो गले में लटकाया मुरैला सबको खाई जावे जवन। हम 24 घंटा इतनी झंझट भगवान हमरे सबके जिए के दाई दे। ये कई घरे में इतनी झंझट शायद जितनी झंझट ब्रह्मा के लगे बा, जितनी झंझट शंकर जी के लगे बा, उतनी झंझट शायद तोहरे सबके लगे
नहीं। तू लोग बहुत सुखी आ, एक दूसरे से इतना राती दिन एक दूसरे के कहन दुश्मन घरे में पैदा करे यहाँ भगवान। शेरे से न सावधान रहे तो बैल के खाई जावे, मुरैला से न सावधान रहे तो सर्प के खाई जावे, सर्प से न सावधान रहे गणेश जी के चूहे के खाई जावे। बोला एक दूसरे का दुश्मन एक कई घरे में भगवान कहन पैदा कर दे। बतावा कहन शंकर जी कहन पार्वती जी मैया कहन देखा कितना बड़ा दुखी यही हम लोग, ये तना सावधानी से जीवन बिताई दे कि रजी के नजर चूकी तो धोखा हो जाए, एक दूसरे के जीव से खाई डाल। कहन बहुत दुखी यही देवता। सब देवता कहन आप का कर कहन चला विष्णु भगवान के लगे। विष्णु भगवान के क्षीर सागर में मस्त आत्म चिंतन में मस्त है, लक्ष्मी उनका पैर दबावत है। ये तो खूब सुखी हुई, ये तो सबसे सुखी हुई। तो सब देवता लोग का काम करें कि क्षीर सागर में भगवान विष्णु के पास गए, सब प्रणाम करें। कहन भगवान विष्णु से कहन आप तो सबसे सुखी, आपका तो कौनो चिंता फिकिर नाही न जोन, आप तो सबसे ज्यादा सुखी हो। भगवान विष्णु कहन वही हम अपन दुख बताई तो तोहू सबसे ज्यादा दुखी। कहन तोहका का दुखी है? कहन यह जौन पैर दबावत यहाँ लक्ष्मी ये नसी दुखी है, ये बिना बताए मृतलोक में लक्ष्मी चाहे जे करे घरे चली जाए। न हमका बतावे न हमका चा लक्ष्मी घर घर टहराती, इनका पूजा भोज लाग संजा सवेर तो हमका छोड़ के ये चली जाती मृत। आखिर जेकर मेहरारू मनसेदू को छोड़ के चली जात वो मृतलोक, वो करे जिये से पूछा कितना बड़ा दुख है। सब देवता कहन की बात बिल्कुल सही है। सब देवी देवता तने झंझट में आ, देवी देवता इतना दुखी है। तो मनुष्य कहन तू लोग काहे बड़े दुखी है? कहन हम लोग यहाँ बड़े दुखी है कि मनई देवी देवता का पूछ के देवी देवताओं से काम करा थी, देवी देवताओं से काम करा ले थी। कहन देवता लोग कहन यहाँ बारे हम पूछे आए कि फिर सुखी कौन? तो विष्णु भगवान एक बात बताएं। क्या बात बताएं? अरे सुखी मीन जहनीर अगाधा और जिमी हरि शरण नये कऊ व्याधा। गोस्वामी तुलसीदास जी रामायण में चौपाई लिखे हैं रामचरितमानस में कि सुखी मीन जह नीर यगाधा अजिमि हरि शरण न ये कौ व्याधा। मनुष्य अवनी में जे गुरु के शरण में है, जे भगवान के शरण में है, उका कौनो प्रकार और जे अपने आप को भगवान के सौंप देबा, आत्मसमर्पण कर देबा, उका कौनो प्रकार का दुख। जैसे सुखी मीन माने मछली, जैसे अगाध पानी हो समुद्र में जहां मछुआहा न पहुंच पा, जहां केहू को जाल, जहां केहू को कटिया न पहुंच पावे, वहां मछली अगाध समुद्र में जैसे सुखी रहा था। उही प्रकार से जे भगवान को प्राप्त कैले थे, जे गुरु को पाई जात था, जे अपने आप को पाई जात था, दुनिया में वही आदमी सुखी है। बाकी सारा संसार दुख का बना। राजा दुखी, प्रजा दुखी, तपसी का दुख दूना। कहीं कबीर सुना भाई साधु कोई ने दुख से सुना। यह संसार में सब दुखी, यहाँ एक जगह सुख बा। सुखी मीन जहनीर अगाधा अजिमि हरि शरण नये कौव्या। जे पुरौते पूर्ण रूपेण गुरु के शरण में आज, पूर्ण रूपेण भगवान के शरण में आज, चाहे भगवान मारा चाहे जियावा, लेकिन तोहार चरण छोड़ के अब हम कहूँ ना जा, वही आदमी संसार में सुखी बा। तो का हो दुख होता तो हुआ गया हुआ झरा हुआ
फुका हुआ उ करा उ सुखी नाही। ओका एक चिंता है, ओका एक फिकीर है। उ पूर्ण रूपेण जे भगवान के शरण में हुई के वो आदमी सुखी है। एक बार प्रेम से बोलिए श्री सद्गुरु भगवान की, बोलिए भक्त भगवान की।